हेलो गाइस, इट्स मी सचिन और मेरे यूट्यूब चैनल स्टॉक में आपका फिर से स्वागत है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, ये सिंगर का सिलाई मशीन है M1005। तो बहुत डिटेल्स की बात करूँ तो मेन है प्राइसिंग। तो सबसे पहले प्राइसिंग की बात करूँ तो MRP 6975 का है और मंथ एंड ईयर ऑफ इम्पोर्ट जून 2021 का है। और गाइस सीधा हम बॉक्स आइटम की तरफ आते हैं। यूजर मैनुअल और वारंटी कार्ड, और इसे साइज करते हैं तो गाइस ये रहा मेन मशीन और इसे ऑपरेट करने का तो ये बॉक्स में तो गाइस बॉक्स में मिलने वाला सामान ये सब है। वीडियो कैसा लगा तो इसे यूज़ करने के बाद बताऊंगा, क्योंकि मुझे भी इसका आइडिया नहीं है। सो ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट में बता सकते हैं। इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो तो आप पूछ सकते हैं। सो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय एंड टेक केयर, सी यू सून।